टोटल पार्ट टाइमिंग किट असेंबल डाल देते हैं। अगर आप लोगों का बाइक का आयल रिंग कट चुका है, बाइक व्हाइट आप लोगों का स्वागत है एक नए वीडियो में। तो ये है मेरे पास के हीरो कंपनी का पाइसन प्रो बाइक, और बाइक से ना इंजन से काफी ज्यादा झरझराहट का साउंड आ रहा है। और क्लाइंट का कहना है कि बाइक का इंजन का काम हुआ अभी 500 किलोमीटर हुआ है, और इंजन का काम कहाँ करवाया था वो तो मुझे नहीं पता है, बट क्लाइंट आया है हमारे वर्कशॉप पे और बाइक का इंजन का काम हुआ, फर्स्ट सर्विस में आया है तो इंजन ऑयल बोला है चेंज करने के लिए, और इंजन से काफी झरझराहट का साउंड आ रहा है। तो अभी सबसे पहले हम बाइक का यहाँ पे आपको लोगों को दिखलाते हैं, बाइक को स्टार्ट करके इंजन से किस तरह से झरझराहट का साउंड आ रहा है। तो गाइस अब चलिए हम बाइक को स्टार्ट करते हैं और आपको थोड़ा इंजन का साउंड सुना रहे हैं, इंजन का साउंड कैसा आ रहा है अभी। आप देख ले कि इंजन से किस तरह टाइमिंग चेन का साउंड आ रहा है। और क्लाइंट का कहना है कि इस बाइक का अभी फर्स्ट सर्विस में हमारे वर्कशॉप है जहाँ पे इंजन बनवाया था। अब कहाँ बनवाया था वो तो मुझे नहीं पता है, बट इस बाइक का अभी हम करेंगे मैग्नेट कवर को ओपन। आप देख लीजिए टाइमिंग चेन से काफी ज्यादा नॉइज आ रहा है। चलिए फटाफट से मैग्नेट कवर को ओपन करते हैं, मैग्नेट बाहर निकालेंगे, साथ साथ उसका टाइमिंग किट आपको दिखलाएगा टाइमिंग चेन कितना ज्यादा ढीला हो गया 500 किलोमीटर जाते जाते। अब ये तो ओपन करने के बाद ही पता चला कि टाइमिंग चेन पुश रॉड पंप में प्रॉब्लम है, या टेंशनर पत्ती में प्रॉब्लम है, या नॉर्मल दूसरा कोई प्रॉब्लम है जो टाइमिंग चेन जो साउंड आ गया 500 किलोमीटर पे। अब ये तो ओपन करने के बाद ही पता चलेगा। बाइक का यहाँ पे हम मैग्नेट कॉइल प्लेट सब ओपन कर लिया। अब देखिए यहाँ पे बात कर ले टाइमिंग चेन का, तो टाइमिंग चेन का ये जो एडजस्टर है ना, अब टेंशनर पत्ती है देखिए ऊपर टच कर गया। तो आप लोग यहाँ पे डीपली थोड़ा देखिए, यहाँ पे एक कट दिया रहता है जो कि ये ऑटोमेटिक नया में ये ऊपर रहता है। नया टाइमिंग चेन बाइक में डाल जाए तो एडजस्टिंग जो है ना इतना पे रहेगा, इतना पे रहेगा, लेकिन जैसे जैसे टाइमिंग चेन ढीला होता है वैसे वैसे ये ऑटोमेटिकली टाइट होता है। और एक समय जाकर यहाँ पे टच कर जाता है, गैप में पत्ती जो चैम्बर से टच कर जाता है, उसके बाद टाइमिंग चेन टाइट होने के लिए कोई भी इसमें जगह नहीं बच जाता है, जिसके वजह से टाइमिंग चेन हो जाता है ढीला और टाइमिंग चेन से आने लगता है साउंड। अब आप लोग बतले कि 500 किलोमीटर पर टाइमिंग चेन में आ गया साउंड। बाइक से निकला है कितना 500 ml बाइक से इंजन ऑयल निकला है, जो कि फर्स्ट सर्विस में बाइक आया है इंजन बनाने के बाद, और बाइक से 500 ml ही इंजन ऑयल निकला है। और इंजन ऑयल का कलर यहाँ पर देखिए मटमैला जैसा इंजन ऑयल हो गया है। उसके साथ साथ इंजन का बैन बच गया, यानी कि फर्स्ट सर्विस में ही बाइक का इंजन का जो है कचूमर निकल गया। बट ये इंजन का काम हमारे वर्कशॉप पे नहीं होता, कहाँ हुआ तो वो तो क्लाइंट ही बतलाएगा। बट क्लाइंट मुझे नाम बतलाया है, बट आप लोगों को इसके अंदर नाम नहीं बतलाऊंगा, उस मैकेनिक का किसी में मैकेनिक का नाम नहीं लूंगा। बट 500 किलोमीटर पे इंजन इसका फ्लॉप हो गया, 500 किलोमीटर पे बाइक धुआं मार गया, फ्लॉप कर गया इंजन। अब इस क्लाइंट बोल रहा है कि अब आपको जो करना है वही कीजिए। तो अब इस बाइक में हम टाइमिंग चेन असेंबल रिप्लेस करेंगे, उसके साथ साथ बाइक का अभी हम रिंग भी नया डालेंगे, रिंग चेंज कर देंगे तो हमारा काम बन जाएगा। क्योंकि बाइक काफी ज्यादा व्हाइट स्मोक कर रहा था, धुआं देने लगा था बाइक फर्स्ट सर्विस में ही। अभी बाइक में टाइमिंग चेन असेंबल रिप्लेस करेंगे, उसके साथ साथ बाइक में रिंग असेंबल नया डालेंगे। तो चलिए फटाफट से हम हेड ब्लॉक को कर लेते हैं ओपन, उसके बाद आप लोग को दिखलाएंगे रिंग किस तरह से चेंज किया जाएगा, उसके साथ साथ टाइमिंग चेन असेंबल किस तरह से चेंज किया जाएगा। तो फ्रेंड देखिए बाइक का हम हेड और ब्लॉक यहाँ पे ओपन कर लिया है। अब चलिए आपको हम दिखलाते हैं रिंग कटा है या क्या प्रॉब्लम है जिसके वजह से बाइक 500 किलोमीटर पे धुआं मार गया है। हम गजल पिन को यहाँ पे बाहर निकाल लेते हैं, देखिए हमारे बाहर निकाल यहाँ पे। अब आपको हम दिखलाते हैं रिंग ब्लॉक में सेटिंग करके कि रिंग कटा हुआ या नहीं। वैसे देखने से पता चल रहा है कि ऑयल रिंग जो है कट गए। दो जो है ना ऑयल रिंग है, ये ऑयल एक्सपेंडर रिंग है जो दोनों रिंग के बीचों बीच यहाँ पे रहता है कुछ इस तरह से, जो कि आपको काफी वीडियो में भी बतला चुके हैं। फ्रेंड्स अब देखिए है ऑयल रिंग, और ऑयल रिंग को यहाँ पे हम ब्लॉक में कर रहे हैं सेटिंग। देखिए ऑयल रिंग के अंदर देखिए कितना ज्यादा यहाँ पे गैप है, इतना ज्यादा गैप रहेगा तो बाइक व्हाइट स्मोक देने लगेगा, जबकि इसका गैप जो है ना एक समान होना चाहिए। यहाँ पे एक पेपर बराबर भी गैप नहीं होना चाहिए, अगर उससे गैप आ गया है तो आप समझिए कि आपका बाइक का ऑयल रिंग कट चुका है, बाइक व्हाइट स्मोक देने का धुआं देने लगा। और आप काफी रील्स में देखते हैं कि एक ढक्कन पेट्रोल डाल के जो व्हाइट स्मोक सोल्व हो जाएगा। भाई कटा रहेगा रिंग तो कभी भी एक ढक्कन क्या 1 लीटर भी पेट्रोल डाल देंगे तो कभी सोल्व नहीं होगा। ऐसे आप बाइक के चक्कर में नहीं जाइए। और ये न्यू ब्लॉक अभी कर गया है फाइल, तो अभी इस बाइक में ना बोर कराएंगे ना ही ब्लॉक रिप्लेस करेंगे, नॉर्मल हम ये 250-300 का रिंग आएगा, रिंग नया डाल देंगे, व्हाइट स्मोक का प्रॉब्लम 100% सॉर्ट आउट हो जाएगा। तो फ्रेंड देखिए ये है पिस्टन रिंग जो GN5 का यहाँ पे ब्लॉक लगा हुआ है। और अभी भी हम यहाँ पे GN5 ये रिंग असेंबल है, जो कि लिखा है पिस्टन रिंग साइज STD यानी स्टैंडर्ड साइज है। जो नया ब्लॉक डालते हैं तो उस टाइम स्टैंडर्ड साइज का इसमें रिंग पिस्टन लगा, इसका बोरिंग जो स्टैंडर्ड साइज रहता है। अभी चलिए इस रिंग को हम ओपन करते हैं। जो ऑयल का जो रोकने का काम है वो दो यही रिंग है, जो खेल बेल होता है ऑयल का धुआं देने का इसी रिंग से होता है। अब देखिए यहाँ पे
इसी पिस्टन रिंग को हम ब्लॉक में यहाँ पे सेटिंग किया, पिस्टन से थोड़ा इसको हम दबा दे। देखिए अब इसके अंदर गैप देखिए बिल्कुल कम गैप है। इससे पहले क्या था कि काफी ज्यादा गैप था, जिसके वजह से ऑयल रुकने की वजह क्या होता है पिस्टन के ऊपर चला आता है, जिससे हमारा बाइक देने लगता है व्हाइट स्मोक धुआं। अगर आपका नया ब्लॉक है बाइक धुआं मार गया तो उस टाइम आप बाइक का रिंग चेंज कर दिए तो प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाएगा। देखिए बाइक के पिस्टन में हमने रिंग को परफेक्ट असेंबल कर दिया है। अब चलिए हम पिस्टन को यहाँ पे ब्लॉक में कर रहे हैं सेटिंग। जस्ट उसके बाद हम इसमें ब्लॉक हेड को सेटिंग कर देंगे। तो फ्रेंड देखिए बाइक का हम हेड ब्लॉक को परफेक्ट यहाँ पे सेटिंग कर लिए। हेड का काम नहीं किया, सिर्फ बाइक में नॉर्मल रिंग नया डाल दिया क्योंकि बाइक धुआं दे रहा था, इसमें रिंग चेंज कर दे, ब्लॉक के असेंबल नया था। और करेंक वाले कट को इस पोजीशन में हम रख दिया। इस पोजीशन में रखने से हमारा पिस्टन जो है ना वो टॉप में आ जाए। देखिए इस पोजीशन में रख दे, केम हमारा यहाँ पे परफेक्ट सेंटर में। अभी केम को हम इस पोजीशन में रखें, यहाँ पे कट दिया रहता है, दोनों को सेंटर कर ले। हीरो कंपनी का टाइमिंग किट ही है, कलेंट ब्लॉक में टाइमिंग किट ही नया डाल दीजिए। इसमें सभी टाइमिंग असेंबल लग जाएगा, बट इसमें जो है एक टाइमिंग किट असेंबल में से नहीं लगा, ये ऑयल पंप का स्पॉकेट। तो ऑयल पंप का स्पॉकेट अभी देखिए ब्रांड न्यू है, इसलिए ऑयल पंप का स्पॉकेट हम साइड कर देते हैं, बाकी टोटल पार्ट टाइमिंग किट असेंबल डाल देते हैं। अगर आप लोगों का बाइक का बार बार टाइमिंग चेन खराब हो रहा है तो आप एक बार टाइमिंग किट असेंबल ही डालिए। चलिए फटाफट से टाइमिंग असेंबल को हम सेटिंग कर लेते हैं। हम फटाफट से बाइक में टाइमिंग चेन असेंबल यहाँ पर डाल देते हैं। ऑयल पंप का स्पॉकेट सही था, इसलिए ऑयल पंप का स्पॉकेट असेंबल हम रिप्लेस नहीं किए हैं। अब उसके बाद हम बात करें तो इसमें रोलर गार्ड भी खराब था, तो रोलर गार्ड भी हम नया डाल देते हैं, क्योंकि रोलर गार्ड खराब रहते हैं, इंजन से गरगर गरगर का एक अजीब सा साउंड आता है। देखिए रोलर गार्ड भी हम परफेक्ट यहाँ पे सेटिंग कर लिए। अब इसको यहाँ पे सेंटर करके हम वाला बोल्ट आ जाता है, बोल्ट को आपको यहाँ पे टाइट कर लेना है। बोल्ट को हम टाइट कर दिए। जस्ट उसके बाद टाइमिंग चेन में देखिए एक टाइमिंग दांता का यहाँ पे कलर डिफरेंट रहता है, उसको आपको रखना है टाइमिंग के मेन सेंटर में। टाइमिंग में भी टाइमिंग सेटिंग करना रहता है। देखिए एक यहाँ पे एक दांता डिफरेंट है, और ये जो यहाँ पे पंच क्या है, इस पंच को रखना है इस डिफरेंट वाले दांते के पास, साउंड आ जाता है। आप देखिए इस कट के सामने हम इस पोजीशन में रखें, करेंट को हम इस पोजीशन में रख दें, टाइमिंग हमारा परफेक्ट सेटिंग हो गया। अब चलिए सभी बोल्ट को यहाँ पे हम कर देते हैं टाइट। यहाँ तक का काम कंप्लीट होगा। अब इसमें हम छोटा वाला रोलर गार्ड डालेंगे। अब कुछ इस तरह से नॉर्मली आप आसानी से सेटिंग कर सकते हैं, या फिर टाइमिंग सेट करने से पहले भी सेट कर सकते हैं। बट अब देखिए अब इसका कट वाला गैप देखिए, अब कितना भी यहाँ पे गैप आ गया है। अब देखिए नया टाइमिंग चेन डाले तो अब इतना गैप है। अब आस्ते आस्ते टाइमिंग चेन जैसे ढीला होगा ऑटोमेटिक टाइट होते जाएगा। टाइट करने के लिए आता है जो ऑटो टाइट होते, पुश रॉड पंप है, इसके अंदर ऑयल जाता है तो ऑटोमेटिक टाइट होता है, तो इसको भी रिप्लेस कर देंगे। जब भी आप बाइक का टाइमिंग चेन रिप्लेस करते हैं तो उस टाइम आपको पुश रॉड को जरूर से आप रिप्लेस करें। पुश रॉड एंड ये है पुश रॉड पंप का रबर। इस रबर को यहाँ पे, रबर भी नया है, रबर भी यहाँ पे हम डाल देते हैं। जस्ट उसके बाद इसको क्या करना है आपको, आहिस्ते से इसकी सेटिंग। अभी टाइमिंग चेन इतना ढीला है, जैसे टाइमिंग चेन ढीला होगा वैसे वैसे ऑटोमेटिक टाइट होते जाएगा। उसके नीचे से लगा रहती है कि इस तरह का बिल्कुल छोटा सा स्प्रिंग। टाइमिंग का काम मेरा फाइनली कंप्लीट हो गया। आप देखिए ऊपर नीचे कर रहे हैं, जैसे इसमें ऑयल जाएगा यहाँ से एयर निकाल देंगे, ऑटोमेटिक टाइट हो जाएगा। अभी वैसे नॉर्मल ढीला है। आप चलिए इसमें कॉइल प्लेट का ओरिंग ऑयल सील हम नया डाल करके सभी पार्ट को सेटिंग करते हैं। उसके बाद इस बाइक में हम इंजन ऑयल डाल के स्टार्ट करेंगे। उसके बाद आप लोगों को थोड़ा हम साउंड सुनाएंगे। तो फ्रेंड्स कभी भी आपके बाइक व्हाइट स्मोक कर रहा है और टाइमिंग चेन से साउंड आ रहा है और सोचे कि हम टाइमिंग किट नया डाल देंगे, व्हाइट स्मोक कम जाएगा, साउंड कम जाएगा, तो तात्काल इंजन का साउंड कमेगा, टाइमिंग चेन का तात्काल के लिए साउंड कमेगा। लेकिन जैसे ही बाइक इंजन ऑयल कमेगा इंजन के अंदर से, तुरंत आपका बाइक से फिर से टाइमिंग चेन ढीला हो जाएगा, साउंड आ जाएगा। तो उस टाइम आप बार बार टाइमिंग चेन रिप्लेस करवाते रहिएगा और इंजन ऑयल कमते रहेगा। तो इससे बेटर है इंजन का काम करवा लीजिए। इंजन ऑयल कम नहीं रहा है और टाइमिंग चेन से साउंड आ गया तो उस टाइम आप समझिए कि टाइमिंग चेन रिप्लेस कर दिए, साउंड रिमूव हो जाएगा। लेकिन इसी की जगह धुआं दे रहा है तो कितना भी टाइमिंग चेन बदलिए तो साउंड रिमूव होने वाला है नहीं। अब चलिए फटाफट से सभी पार्ट को सेटिंग कर लेते हैं, उसके बाद आप लोगों को स्टार्ट करके दिखलाएंगे। तो फ्रेंड देखिए बाइक का इंजन का काम मेरा कंप्लीट होगा। अब चलिए हम बाइक को करते हैं यहाँ से स्टार्ट। देखिए बाइक हमारा एक सेल्फ में स्टार्ट हो गया। यहाँ पे एक 8 mm का बोल्ट लगा रहता है। स्प्लेंडर प्रो HF डिलक्स में इन सब में 8 mm रहता है, स्प्लेंडर ऑल मॉडल में 10 mm का रहता है, बट रेंज का हेरा फेरी रहता है। बाकी गुना सब में 10 नंबर का ही रहता है। और यहाँ से बोल्ट को ओपन करके आपको टाइमिंग चेन के पुश रॉड पंप से आपको एयर बाहर निकाल देंगे। एयर को हम यहाँ से बाहर निकाल के बोल्ट को यहाँ से देखिए ऑयल यहाँ पे बाहर निकल रहा है। बोल्ट को ढीला करके आप, यही वो बोल्ट है, इस बोल्ट को ओपन करके यहाँ से एयर बाहर निकाल लेना एक बार। यहाँ पे कर देते हैं टाइट। फाइनली आपको फुल टाइट कर देना है, कोई दिक्कत है नहीं। वैसे फुल टाइट कर दिया। अब इंजन का साउंड भी देखिए मस्त मोला मक्खन आ रहा है, पा लीजिए। अब चलिए हम एक बार इंजन का आप लोगों को साउंड सुना रहे हैं।
कि इंजन से आप बिल्कुल भी नॉइज नहीं आ रहा है, इंजन से बिल्कुल भी साउंड नहीं आ रहा है। इस बाइक का टाइपड वाइपड हमने सेटिंग नहीं, टाइपड हमने चेकअप किया। टाइपड इनलेट में 0.04 mm गैप दिया, एग्जॉस्ट में 0.06 mm गैप दिया है। इस तरह से स्प्लेंडर बाइक हम टाइपड सेटिंग करते हैं। फिलहाल इस बाइक का टाइपड हमने चेकअप किया, टाइपड परफेक्ट है, जितना गैप होना चाहिए उतना गैप था, तो हमने टाइपड को छेड़छाड़ नहीं किया। मैंने जो इस बाइक में टाइमिंग चेंज साउंड आ रहा था, टाइमिंग चेंज करने के लिए हमने इंजन ऑयल बाहर निकाला। इंजन ऑयल सिर्फ और सिर्फ 300 ml बाहर निकला, जो 500 किलोमीटर चला हुआ बाइक था। तो ब्लॉक चेंज करने के बाद तो क्लाइंट बोला कि इसका रिंग, हमने क्लाइंट से बात की तो बोला कि रिंग चेंज कर दीजिए, जिससे प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो सका। नया ब्लॉक है, फेल कर गया, रिंग नया डाल दिए तो आप धुआं देने का कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। और टाइमिंग चेंज भी हमने टाइमिंग किट असेंबल नया डाल दिए। अब आप लोगों का बाइक कितना किलोमीटर पर टाइमिंग चेंज से साउंड आ रहा है, एक बार आप कमेंट करके बताइए। और भी नॉलेजेबल कंटेंट के लिए चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं फिर से हम आप लोग के साथ नेक्स्ट वीडियो में। और बाइक के रिलेटिव कोई प्रॉब्लम है, ट्रेड इंक्वायरी है, तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और इस बाइक का हाफ इंजन में कितना बजट आएगा, फुल इंजन में कितना बजट आएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या आई बटन पे लिंक मिलेगा, आप जाकर वीडियो देख सकते हैं।